What is gametogenesis? In biology, the meaning of genesis is always formation. Gametogenesis means formation of. Hi everyone, myself Dr. Shivani Sharma. And today we are going to discuss a topic from developmental biology. The topic is spermatogenesis. Okay, if I tell you the importance of this unit, so see, many of questions asked from this unit in the previous year. So let's start. What question was asked? See, the first question is, write in detail three phases of oogenesis in female. This question was asked in the year of 2023. Agar thoda mota mota bole ki which topics are very important from this unit. So first is gametogenesis, spermatogenesis and oogenesis. Okay. The next is gastrulation stages of frog. As you see here, the first question is write in detail three phases of oogenesis in the female. Next is describe the structure and function of mammalian placenta. That question was asked in the year of 2022. Third is explain the mechanism of spermatogenesis in mammals that I am going to discuss with you today only. Again, with the help of suitable diagram in the year of 2022. Explain morphogenetic movements in gastrulation of frog in the year of 2021. As I told you, gastrulation of frog, this is quite important topic. Now the next question is, what is invasive placenta? Discuss it, type, cause and their risk factors. Okay, always remember this point. Placenta is formed by the mother's body part as well as from the fetal part. Aisa nahi hota ki placenta se mother hi bana rahi hai, bacche ka koi contribution nahi hai. No, placenta mother or baby dono ke contribution se banta hai. After the birth of a baby, placenta will going to be shut off. Isliye use deciduous we bolte hain. Giving a systematic representation of differentiation of sexual phenotypes during the embryonic development in mammals. This question was asked in the year of 2020. Illustrate the process of development during gastrulation in a chick embryo. This question was asked in the year of 2019. Okay. Now let's start with the topic of spermatogenesis. So first, there is a term which is gametogenesis. What is gametogenesis? In biology, the meaning of genesis is always formation. Gametogenesis means formation of gametes. Okay, this is what? Formation of gametes. जब एक मेल एंड अ फीमेल अटेन्स अ प्यूबर्टी, सो मेल हैव अ स्पर्मेटोजेनेसिस एंड फीमेल हैव ओजेनेसिस. ओके, व्हाट मेल हैव? मेल हैव स्पर्मेटोजेनेसिस एंड द फीमेल हैव अ प्रोसेस ऑफ ओजेनेसिस. व्हाट इज स्पर्मेटोजेनेसिस? स्पर्मा मीन्स व्हाट? द स्पर्म. स्पर्मेटोजेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म. But when it is happen at the time of puberty. And what is oogenesis? Formation of female gamete, that is ovum. Okay, so formation of female gamete, that is ovum. Okay, now begin with this spermatogenesis. If you see here, this is a testes. Okay. And this is the transverse section of testes. Suppose I have a testes and I dissect into the transverse section. Okay. So just see here, this is a testes and this is the transverse section of the testes. So you can see here this coiled structure. This coiled structure is what? Seminiferous tubule. So I'm making here seminiferous tubules. So suppose this is the seminiferous tubule. Seminiferous tubule is lined up by the germinal epithelium. Ab is seminiferous tubule mein there are a cell. Ek cell hoga aapka Sertoli cell, the columnar cell. The first you have Sertoli cell, which is known as columnar cell.
This germinal epithelium can go under mitotic division and forms the spermatozoa. If you see in this diagram, ये testes है, ये testes के आपको testicular lobules दिखाए हुए हैं and testicular lobules में जो मैंने यहाँ बनाया है, this is seminiferous tubule. Seminiferous tubule का ये transverse section है, उसमें ये आपको एक tall cell, Sertoli cell दिखाया है. ये आपको जर्मिनल एपिथेलियम का स्पर्मेटोकोनिया दिखाया. स्पर्मेटोकोनिया से स्पर्मेटिड बनने की प्रोसेस को स्पर्मियोजेनेसिस बोलते हैं. और स्पर्मेटिड जब इम्बीडेड होता है सर्टोली सेल में एंड देन इट रिलीज द हेड, उसे आप बोलते हो स्पर्मिएशन. सो अ मेल स्पर्म लुक लाइक दिस. क्लियर? नाउ स्टार्ट विद द प्रोसेस कि कैसे स्टार्ट होता है. When a male baby was in a mother womb, जब एक मेल बच्चा अपनी मदर के womb के अंदर होता है, so जो उसकी testes का में जब उसके जो germinal epithelium में primordial germ cell होता है वो कब बनते हैं? So जब second week of pregnancy होती है मदर में, उस time पे बच्चे में primordial germ cell बनते हैं. अब ये primordial germ cell migrate करते हैं yolk sac पे आएंगे, ठीक है? अब yolk sac में आ गए ये, यहाँ पर आके थोड़े ये ग्रो करेंगे, मैच्योर होंगे एंड अगेन दोबारा से माइग्रेट करेंगे इन द फिफ्थ वीक ऑफ प्रेगनेंसी. फिफ्थ वीक ऑफ प्रेगनेंसी में दोबारा माइग्रेट करेंगे और कहाँ जाएंगे? जर्मिनल कॉर्ड्स में. क्लियर? एंड याद रखना, जब एक बच्चे का बर्थ होता है मेल बेबी का, उस टाइम पे उसकी टेस्टीज ऐसी दिखती है. ये टेस्टीज है, उसमें ये सर्टोली सेल, ये कॉलुमिनार सेल, ओके, इनके बीच में ल्यूमन नहीं होता, सेक्स कॉर्ड्स लाइक स्ट्रक्चर. इनके बीच में आपके प्राइमोर्डियल जर्म सेल प्रेजेंट होते हैं एंड ये सर्टोली सेल्स क्या बना रही होती हैं? दे आर मेकिंग द ब्लड टेस्टिस बैरियर. क्योंकि ब्लड अगर टेस्टिस में आया, सो समटाइम्स क्या होता है, बच्चे को हो सकता है कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन हो, बैक्टीरिया अगर एंटर करेगा, सो देयर विल बी अ चांसेस ऑफ फेगोसाइटोसिस एंड बिकॉज ऑफ दैट द मेल स्पर्म काउंट विल गोइंग टू बी लो. यस, सो आप उस टाइम पे देखो कैसे ये प्रोसेस स्टार्ट होती है. फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास है प्राइमोर्डियल जर्म सेल. ओके, प्राइमोर्डियल जर्म सेल को हम शॉर्ट में लिखेंगे पीजीएस सेल. अब ये पीजीएस सेल माइटोटिक डिवीजन में जाते हैं. अब ये माइटोटिक डिवीजन रैपिड होगी. अब ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल माइटोटिक डिवीजन में गए और इन्होंने बनाया टाइप ए स्पर्मेटोकोनिया. अब इन्होंने क्या बनाया? टाइप ए स्पर्मेटोकोनिया. अब टाइप ए स्पर्मेटोकोनिया दो तरह के सेल्स होते हैं. एक होते हैं टाइप ए स्पर्मेटोकोनिया डार्क सेल्स और एक होते हैं टाइप ए स्पर्मेटोकोनिया लाइट सेल्स. So, यहाँ पर कुछ आपके बने डार्क सेल्स और कुछ आपके बने यहाँ पर लाइट सेल्स. अब जो आपके स्पर्मेटोगोनिया ए लाइट होगा, मैंने लाइट पे बॉक्स बनाया है. सो नाउ दिस टाइप ए स्पर्मेटोगोनिया लाइट सेल, इट गो अंडर दी माइटोटिक डिवीजन. ये किसमें जाएगा? माइटोटिक डिवीजन में. और ये बनाएगा आपका टाइप बी स्पर्मेटोगोनिया. Now, what they form? Type B spermatogonia. अब जो आपका ये type B spermatogonia होगा, ये limited mitotic division में जाएगा. ये भी mitosis करेगा, but it do limited mitotic division. So, ये किसमें गया? It go under the limited mitotic division. And इसने क्या बनाया? They form the primary spermatocyte. ओके, इसने क्या बनाया? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. अगर मैं प्लॉइडी की बात करूं, प्लॉइडी होगी मेरी टोवेट. प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट नाउ अंडरगो इन मियोसिस वन. अब ये मियोसिस वन में गया, प्लॉइडी हाफ होगी, कितने बने मेरे? दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट. दिस इज व्हाट, दिस इज माय सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट. ठीक है, अब ये मेरे पास क्या हो गए? एनएन. तो यहाँ मेरे पास 46 क्रोमोसोम्स थे, जिसमें 45 माई ऑटोसोम्स
and X and Y chromosomes are my allosome, sex chromosomes, okay, which decide the sex of a baby. Okay, if there is a fusion of X and X gamete, there will be a female child. Okay, if there is a fusion of X and Y gamete, there will be a male baby. Okay, now the secondary spermatocyte go under the meiosis second. Now secondary spermatocyte go under the meiosis second, and the from each spermatocyte, ab ek secondary spermatocyte se aapke kya banenge, do spermatids. So total kitne spermatid bane aapke, 4 spermatid bane. Ab ye spermatid kahan jaake embed honge? Now this spermatid embedded into the Sertoli cell. अब ये सपोज करो ये स्पर्मेटिड सर्टोली सेल में एम्बेड कर गए. अब स्पर्मेटिड आगे चेंज होंगे एंड दे कन्वर्टेड इनटू द स्पर्म. अभी किस में कन्वर्ट होंगे? स्पर्म में. सो ये क्या बन गया? स्पर्म. स्पर्म को आप क्या बोलोगे? स्पर्मेटोजोआ. एंड इसकी प्लॉयडी क्या होगी? एन होगी. सर्टोली सेल का काम ही होता है स्पर्मेटिड से स्पर्म में कन्वर्ट कराना एंड को मेच्योर कराना, डिफरेंशिएशन कराना. सो स्पर्मेटिड टू स्पर्म, इस कन्वर्जन को आप बोलते हो स्पर्मियोजेनेसिस. ओके, एंड जब स्पर्मेटिड इम्बीड होता है सर्टोली सेल में, उस प्रोसेस को आप क्या बोलते हो? स्पर्मिएशन. क्योंकि जब ये अपना हेड रिलीज करेगा, सो व्हाट इज स्पर्मिएशन? रिलीज ऑफ स्पर्मेटिड हेड. नाउ यू कैन से दैट स्पर्म, क्योंकि स्पर्मेटिड से वो स्पर्म में कन्वर्ट हो गया. तो अब नाउ द रिलीज ऑफ स्पर्म हेड फ्रॉम सर्टोली सेल. जब स्पर्म अपना हेड सर्टोली सेल से रिमूव करेगा, तो अब आप उस प्रोसेस को क्या बोलोगे? स्पर्मिएशन. क्लियर? सो दैट्स हाउ प्रोसेस इज गोइंग ऑन ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स से उनमें से टाइप ए बनी तो लाइट सेल सेलेक्ट हुए, फिर माइटोटिक डिवीजन हुआ, टाइप बी स्पर्मेटोकोनिया बना. लिमिटेड माइटोटिक डिवीजन हुआ, टाइप बी से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बने, फिर वो किस में गए? मियोसिस वन. सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बने, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस टू हुआ, जिससे आपके पर्टिकुलरली 4 स्पर्मेटिड बने. ठीक है, 4 स्पर्मेटिड से वो कन्वर्ट हुए स्पर्म में. इस प्रोसेस को आपने बोला स्पर्मियोजेनेसिस. और जब अपना स्पर्म हेड रिलीज करेगा सर्टोली सेल से, उस प्रोसेस को आप बोलते हो स्पर्मिएशन. एंड ऑल्सो वन थिंग विच यू हैव टू कीप इन योर माइंड, लाइक यू कैन से दैट व्हाट आर द की पॉइंट्स. सो फर्स्ट, स्पर्मेटोजेनेसिस जो प्रोसेस होती है, ये मेल्स में स्टार्ट होती है एट द एज ऑफ प्यूबर्टी. ये मेल्स में कब स्टार्ट होती है? At the age of puberty, and it continues till the age of death. Male में ये process जब एक बच्चा, एक male जब अपनी puberty attain करता है, उसमें ये spermatogenesis start होता है, and जब तक उसकी death नहीं होगी, तब तक ये process उसमें चलेगा. Yes, the amount of sperm and the quality of sperm will going to be degrade, but not the process is going to be stopped. Female or males ki cycle mein yahi ek major difference hai. Male mein ek baar process start hoti hai to till the death rehti hai, but females mein puberty pe start hoti hai, and jaise hi unka menopause aata hai, jab unka cessation hota hai menstrual cycle ka, unmein ye cycle stop ho jata hai. Okay, so female mein certain time period ke liye, but male may continuous. So you can also write this point with the advanced aging, the quality of sperm and amount of sperm getting reduced, but not going to be stopped. ओके, एंड मेल में ये प्रोसेस कितने डेज में होता है? सो दिस प्रोसेस कंप्लीटेड इनटू द 64 टू 75 डेज. सो द टोटल टाइम टेकन ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस
इट 64 to 75 days. टेस्टिस में सिर्फ स्पर्म बनेंगे, वो मैच्योर नहीं होंगे. सो मैच्योर कहाँ पर होते हैं? स्पर्म गॉट मैच्योर इन एपिडिडिमिस एंड वास डिफरेंस. ऑलवेज रिमेम्बर दिस पॉइंट. ओके, स्पर्म मैच्योर इन एपिडिडिमिस प्लस वास डिफरेंस. यस, ओके. एंड अगर मैं स्पर्मेटोजेनेसिस को बोलूं, सो ये कितने प्रोसेस में डिवाइड है? दो, स्पर्मासाइटोजेनेसिस और दूसरा आपका स्पर्मियोजेनेसिस. स्पर्मेटोसाइटोजेनेसिस मीन्स कैसे आपके स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटोजोआ बना. स्पर्मियोजेनेसिस मीन्स हाउ फ्रॉम द स्पर्मेटिड कन्वर्टेड इनटू द स्पर्म. क्लियर? सो ये दो की पॉइंट्स हैं विच यू हैव टू रिमेम्बर. नेक्स्ट, मेल में ये प्रोसेस क्यों स्टार्ट हुआ? व्हेन अ मेल अटेन्स अ प्यूबर्टी, जब एक मेल ने प्यूबर्टी अटेन करी, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ प्यूबर्टी GnRH, व्हाट इज GnRH? गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन. जब एक मेल में प्यूबर्टी आती है, सो उसकी हाइपोथैलेमस में से GnRH हार्मोन रिलीज होते हैं, which stimulate the anterior pituitary. अब anterior pituitary को stimulate करने के बाद, it releases two hormones. What two hormones it releases? एक आपका FSH and LH के हो जाते हैं. FSH is follicle stimulating hormone. And LH is what? LH is luteinizing hormone. ओके, नाउ FSH किस पे एक्ट करेगा? ऑब्वियसली टेस्टिस पे. पर टेस्टिस में कहाँ एक्ट करता है? सर्टोली सेल पे. सर्टोली सेल्स को आप दूसरा सस्टेंटिकुलर सेल भी कह सकते हैं. यू कैन ऑल्सो कॉल देम एज अ सस्टेंटिकुलर सेल. नाउ LH ऑल्सो एक्ट ऑन द टेस्टिस, बट ऑन विच सेल्स? वेरी इंपॉर्टेंट. ये भी टेस्टिस पे एक्ट करेंगे, बट कौन से सेल्स पे एक्ट करेंगे? दे एक्ट ऑन दी लेडिक सेल्स. लेडिक सेल्स को आप दूसरा क्या बोलोगे? इंटरस्टीशियल सेल्स. क्लियर? अब सर्टोली सेल्स पे आपका FSH आके लगा, ये क्या सिक्रीट करेगा? ABP. ओके, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन. व्हाट इज ABP? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन. अब ये जो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन है, ये सर्टोली सेल पे जाके क्या करेगा? सर्टोली सेल पे आया ये FSH, अब FSH ने बनाया ABP. अब ABP जो स्पर्मेटोगोनिया है उनके साथ बाइंड करेगा और वहां पर टेस्टोस्टेरोन स्पर्मेटोगोनिया को स्टिमुलेट करेंगे कि वो स्पर्मेटोजेनेसिस करें. ठीक है, एक बार और बोल रही हूँ. FSH आया, सर्टोली सेल पे लगा, सर्टोली सेल ने ABP बनाया. ठीक है, अब ये ABP किसको स्टिमुलेट करेंगे? स्पर्मेटोगोनिया को, सो दैट ना टेस्टोस्टेरोन के साथ बाइंड करें. जब स्पर्मेटोगोनिया टेस्टोस्टेरोन बाइंड करेंगे, तो टेस्टोस्टेरोन स्पर्मेटोगोनिया को स्टिमुलेट करेंगे कि वो स्पर्मेटोजेनेसिस करें. ठीक है, अब जब लेडिक सेल इस पे आके लग गया, अब लेडिक सेल्स पे LH हार्मोन लगा, सो लेडिक सेल क्या रिलीज करते हैं? दे रिलीजेस द टेस्टोस्टेरोन हार्मोन विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स. क्लियर? एंड नाउ FSH एक और हार्मोन रिलीज करता है जिसका नाम होता है इनिबिन. इनिबिन नेगेटिव फीडबैक देता है किसको? नॉट FSH, सॉरी, आपका जो सर्टोली सेल होता है वो एक और हार्मोन सिक्रीट करता है एंड उस हार्मोन का नेम है इनिबिन. जब बहुत ज्यादा स्पर्मेटोजेनेसिस होगी, व्हेन देयर इज टू मच स्पर्मेटोजेनेसिस, सो जो सर्टोली सेल से इनिबिन रिलीज हो रहा है, इट गिव नेगेटिव फीडबैक टू FSH. ओके, नाउ दिस इनिबिन गिव नेगेटिव फीडबैक टू FSH व्हिच स्टॉप द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. दैट्स हाउ the process of spermatogenesis going in a controlled manner in a male body. Clear? Anterior pituitary से दो hormone निकले FSH और LH. FSH Sertoli cell पे काम करता है
और LH किस पे काम करते हैं, लेडिक सेल पे। सर्टोरी सेल ABP बनाते हैं जो स्टिमुलेट करते हैं स्पर्मेटोगोनिया को, वहाँ टेस्टोस्टेरोन बाइंड करेगा, स्पर्मेटोजेनेसिस होगा। लेडिक सेल पे जब आके ये हार्मोन लगेगा LH तो वो टेस्टोस्टेरोन को रिलीज करेंगे। क्लियर? आपके जो सर्टोरी सेल्स होते हैं वो इनिबिन भी रिलीज करते हैं। इनिबिन का काम होता है जब बहुत ज्यादा स्पर्मेटोजेनेसिस होगी तो इनिबिन नेगेटिव फीडबैक देगा किसको, आपके FSH को। क्लियर? सो दिस इज ऑल इन दिस स्पर्मेटोजेनेसिस। क्लियर? द कंपोजिशन ऑफ सीमेन एंड द स्ट्रक्चर ऑफ सीमेन वी विल डिस्कस इन अवर नेक्स्ट सेशन। थैंक यू।